अलहमदुल्ल रब्बिल आलमीन तो वस्सलाम अला रसूल करीम बाज़ मरतबा कोई चीज़ मार्केट में इस तरह गायब हो जाती है कि ढूंढे से भी नहीं मिलती जैसे पिछले दिनों कई महीने पहले पाकिस्तान में आशूब चशम की बीमारी आई हुई थी आँख की दवाई नहीं मिल रही थी किस तरह लोग एक स्टोर से दूसरे स्टोर लोगों को कॉल करते थे कहीं से दो एक अगर मिल जाए उसकी ट्यूब तो लेते आए ना क्योंकि वो ज़रूरत है इंसान की उस वक्त इतनी ज़रूरत होती है डिमांड होती है तलब होती है उसकी इतनी क्या कहना चाहिए कि ज़रूरत होती है कि हम उसे ढूंढते फिरते हैं गौर करें हम सब आखिरी मर्तबा कब ऐसा हुआ कि जहां आप और हम रहते हैं किसी गरीब या मिस्किन की मदद करने के लिए हम इसी तरह उसे ढूंढते फिर रहे हों अंदाजा लगाइए कब हुआ आखिरी मर्तबा ऐसा मेरे ख्याल तो मैं अगर सोचूं तो मेरे ख्याल तो अरसा ही हो गया होगा कभी ना आप खुद भी सोचें कि कभी ऐसा हुआ कि हम किसी की मदद करने के लिए ढूंढते फिर रहे कि यार काश कोई हमें मिल जाए जिसकी मदद करें हम ऐसा क्यों है अल्लाह की कितनी नेमतें हैं हमारे पास जो हमारी जरूरियात से भी ज्यादा हैं और फिर हम किसी की मदद करने के लिए कौन नहीं सोचते अल्लाह के अल्लाह ने ये कहा कुरान में एक जगह नहीं कितनी जगह कहा है कि मैं जब तुमसे ये कह रहा हूं कि खर्च करो तो मैं ये नहीं कह रहा कि तुम अपना माल खर्च करो मैं ये कह रहा हूं मैंने जो तुम्हें दिया है मेरे बंदो व मिम्मा उसमें से खर्च करो जो मैंने तुम्हें दिया है कितनी अजीब बात है ये अगर दुनिया भी जिंदगी में ऐसा हो तो हम उस शख्स को उस शख्स को कितनी मलामत करेंगे यार ने आपको जो है वो दस हजार रुपए दिए थे अब वो ये कह रहा है उसमें से दो हज़ार फला को दे दो और आप इनकार कर रहे हो और ये मान भी रहे हो कि हाँ पैसे उनके पास मगर जब अल्लाह का मामला आता है तो हम इतने बेहिस क्यों हो जाते हैं क्या वजह है ये ये वो चीज है मेरे भाइयों मेरे अजीजों जो दिल की तंगी कहलाती है हम माने या ना माने इसको अल्लाह ने का शोहा नफ्स से ही शोहा नफ्स का नाम दिया है दिल की तंगी अपना पेट भरने के लिए हमारे पास इतना मौजूद है मगर हम वो शख्स जिसके लिए अल्लाह ने कहा है कि तू इसे दे अल्लाह ने कहा है कि अला तो आमिल मिसकीन और वो मिसकीन का खाना देने के लिए तैयार नहीं है किसी को कहते भी नहीं खुद तो क्या दूसरे को भी नहीं कहते अल्लाह ने मिसकीन को खाना देने का नहीं कहा फरमाया मिसकीन का खाना ये जो तुम्हारे पास इतनी बड़ी देख पकी हुई है हर रोज नए नए खाने बनते हैं इसमें उसका भी खाना है कब ऐसा हुआ कि उसके खाने को उसके खाने को लेकर हम ढूंढते फिरे हों खाने से मुराद सिर्फ खाना पेट का खाना ही नहीं है मेरे अजीजों बुजुर्गो दोस्तों उसकी सारी सहूलतें अगर वो मरीज है तो उसकी दवाई अगर उसके तन पर कपड़े नहीं है तो उसको पहनने के कपड़े देना जिनके पास भी ज्यादा है ये उनकी जिम्मेदारी बनती है इस, इसको अंदाजा लगाएं कि किस कदर इंसान आप और हम भूल जाते हैं इस बात को कि किसी और का भी हिस्सा है वो हिस्सा जो खुद ख़ुदा ने कहा है और आज के हम मैं ये बात क्यों कर रहा हूँ मेरे अजीब बहुत अरसे बाद इस टॉपिक की तरफ ध्यान दिया है रमज़ान मुबारक का महीना आने वाला है पहली बात तो यह है कि सहबा इक्राम रजी अल्लाह तुम अजमैन बहुत पहले से दुआ मांगने शुरू कर देते थे, थे कि अल्ला बल्ली गना रमदान ए अल्लाह हमें हमारी ज़िंदगी में ये जो चंद महीने बाद रमज़ान आने वाला है हमारी ज़िंदगी में हमें नसीब फरमा और हमें इसमें अपनी इबादत और अतात करने की तोफ़ी अता फ़रमा मेरे लोग अल्लाह मामीन ये रमज़ान का महीना आने वाला है और ज़कवा़त और सदक़ात से यही मुराद नहीं है कि रमज़ान ही में हम खर्च करें भाई फ़ी सभी तो जब हम हर रोज़ अपने आप पर भी ख़र्च करते हैं तो दूसरों पर भी ख़र्च करना हमारी जिम्मेदारी है अल्लाह सुबहाना हुआ तरमाया कि फरमाया के वह यू तो मोन तो आमा जो खर्च करने वाले हैं ना वो मेरे लिए खर्च करते हैं दूसरों पर ना अल्लाह पर कभी सोचे जरा हम हमने कब दिल में ये सोच कर खर्च किया कि हम अपने अल्लाह के लिए खर्च कर रहे हैं कितनी बड़ी दुनिया में हमारी मसरूफियत है कि हम इस बात को भूल गए कि कितना है हमारे पास हमारी ज़रूरत से अल्लाह ने ज़्यादा दे दिया हमारे बैंकों में मौजूद है किस किस शक्ल में हमारे पास मौजूद है और फिर उसी शहर उसी गांव में कितने ही ऐसे लोग हैं मेरे भाइयों यतीम मस्किन फकीर से मुराद वो उर्दू और हमारी ज़बान वाला मस्किन और फ़कीर नहीं है हर वो शख्स जो ज़रूरतमंद है जो मेहनत मजदूरी कर रहा है फिर भी उसका गुजारा मुश्किल हो रहा है वो भी जरूरतमंद है वो भी मुस्किन है उसकी भी जरूरत है ये मत देखो कि रेडी लगाकर अपनी मजदूरी पूरी कर लेता है कभी गौर से सोचें, ये वो चीजें हैं जो रूहानी तौर पर आपका और मेरा मुकाम बुलंद करती है कभी हम गौर नहीं करते हम दुनिया के मामला में तो गौर करते हैं कि हम किस तरह हमारा मुकाम बुलंद बुलंद हो टाउन कमेटी का चेयरमैन हमें जाने ज़िले का एस पी डी एस पी हमसे मुतारफ हो मगर अल्लाह की नज़र में मेरा वक़ार बुलंद हो कभी इसके लिए कोशिश नहीं करते हैं क्या वजह है इसकी इसकी वजह यह है कि हम इसकी तरफ सोचते ही नहीं हम अपनी ज़िंदगी में इतना मस्त है कि दूसरी तरफ तोज्जा ही नहीं देते हैं मुदस्सिर में, जब अल्लाह ने फरमाया कि जब लोग पूछेंगे दूसरे लोग जन्नत वाले उन लोगों से पूछेंगे कि जो दो में मौजूद होंगे कि तुम्हें क्या चीज यहां लेकर आई तो उसमें एक चीज वो बताएंगे क्या कहेंगे वो पहला हमारा टॉपिक नहीं है वो वलम मिसकीन हम उन लोगों में से हैं जो मस्किन को खाना नहीं खिलाया करते थे अल्लाह ने नहीं फरमाया इस जगह कि वो ईमान वाले होंगे बग़ैर ईमान वाले होंगे दो चीज़ में से एक चीज़ उन्होंने कही कि हम हम मस्किन को खाना नहीं खिलाते थे अंदाज़ा लगाओ ये वो चीज़ है जो हमें अल्लाह की रज़ा में दाखिल कर देगी अल्लाह का वादा जो हमसे है इंशाल्लाह अल्लाह उसे पूरा करेगा अल्लाह ने कहा ये वो लोग हैं जो मेरे चेहरे की वजह से मुझे अपने रब को रब करीम को क़राम को उसको राज़ी करने के लिए खिलाया करते थे अल्लाह के रसूल अलसला तो सलाम तशीफ फरमा है और गालिबा मजलिस में वो लोग हैं जो कहीं बाहर से आए हुए हैं ये जब हम हदीस को देखते हैं गौर करते हैं तब मालूम हो जाता है उसमें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस से मुखातिब हैं और क्या मैसेज उस वक्त डिलीवर करना चाह रहे हैं यहाँ भी गालिबन आराबी हैं या वो लोग हैं जो कभी कभार आपकी खदमत में हाजिर होते हैं आप उनसे कह रहे हैं ना कि कुछ घर ऐसे होंगे उस दिन आख़िरत का मंजर अल्लाह के रसूल उन्हें बता रहे हैं इतने ख़ूबसूरत घर होंगे वो कि अगर आप बाहर खड़े हों तो अंदर का सारा मंज़र आपको नज़र आ जाएगा इस दुनिया में चाहे वो आगरा का ताजमहल हो या कुर्तबा की जामा मस्जिद हो या उंदलस के महलात हों कोई भी चीज़ जो आज तक इंसान ने बनाई है वो ऐसी नहीं है कि हम बाहर से खड़े हों तो अंदर की तमाम चीज़ें हमें नज़र आ रही हों और फरमाया अगर अंदर खड़े होकर देखोगे तो बाहर की तमाम चीजें तुम्हें नजर आएंगी अल्लाह वक एक आराबी ने पूछा कि ए अल्लाह के रसूल कौन खुश नसीब होंगे जो उन महलों के वारिस होंगे जिन्हें अल्लाह वो महल देगा आपने फरमाया वो जो भूखों को खाना खिलाते सोचिए ज़रा आखिरी मर्तबा कब मैंने और आपने किसी भूखे को खाना खिलाया या किसी भूखे को ढूंढा मैंने कि मैं किसी को जाकर खाना खिला सकूं वो महल उन लोगों के होंगे जो भूखों को खाना खिलाते हैं मेरा रब हमें भी तोफ़ीक दे कि हम भूखों को खाना खिला सकें अल्लाह ने जितना हमें दिया है इसमें उनका भी हिस्सा है काश कभी ऐसा हो कि मैं घर से निकलूं और ढूंढूं कि कोई भूखा कहाँ मौजूद है जिसे मैं खाना खिला सकूँ व मालेना अललबलाग व आखिर रब्बिल आलमीन